गाइस आप लोग देख रहे हो किलर गेमिंग। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं GTA सैन एंड्रियास। और गाइस मैंने ली है अपनी एक न्यू स्पोर्ट्स कार। मैं वो आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ। तो जल्दी से मैं चलता हूँ अपने गैराज की तरफ। और ये मेरा गैराज। और गाइस ये रही मेरी एक न्यू पर्सनल सुपर कार। भाई साहब कितनी तगड़ी लग रही है गाइस, ये देख लो इतनी तगड़ी लग रही है कार मेरी। बहुत तगड़ी कार है। मैंने गाइस बहुत महंगी खरीदी थी, पूरी $2 बिलियन की कार है ये। और चलिए इसको वापस पार्किंग में खड़ा कर देता हूँ, क्योंकि यार बंदे लोग पता नहीं चोरी पूरी कर लेंगे, इतनी महंगी कार कभी देखी ही नहीं है। जल्दी से गाइस इसको यहाँ पे पार्क कर देता हूँ और जल्दी से चलते हम मिशन फिशन करने। और गाइस ये रहा नेक्स्ट मिशन। अबे यार हाँ गाइस ये रहा वो नेक्स्ट मिशन। गाइस ये लोग इधर अपनी बातचीत कुछ तो कर रहे हैं और यहाँ पे शेर की एंट्री हो चुकी है। गाइस को हटाते। और गाइस वे बिग स्मोक ने नहीं कार ले ली अपनी। गाइस अगर आपने फर्स्ट एपिसोड देखा तो फर्स्ट एपिसोड में बेलास गैंग वालों ने बिग स्मोक की कार फोड़ दी थी। और गाइस उतनी जल्दी उसने नई कार भी ले ली। गाइस यार बहुत पैसा आ रहा है बिग स्मोक के पास, पता नहीं कहाँ से ला रहा है इतना पैसा। खैर गाइस अभी हम लोग चलते हैं इसकी लोकेशन पे। ओके गाइस वहाँ पीछे कुछ तो एक और ग्रुप स्ट्रीट जैसा कुछ है, हमको उधर ले जा रहा है, ये पता नहीं क्यों। खैर हमें क्या करना, हम चलते हैं जल्दी से। और अबे यार ये और ओके गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं लोकेशन पे। और गाइस ये जहाँ तक मुझे याद आ रहा है ये डेविड है। हाँ गाइस ये एक वेपन मास्टर है, ये सबको वेपन्स कैसे चलाते हैं वो सिखाता है। और गाइस ये हम पे हावी हो रहा है, मतलब हावी नहीं हो रहा है ये, मतलब हम पे गन शूट कर रहा है, शायद उसने हमें पहचाना नहीं है। बिग स्मोक हमें बता रहा है कि ये है वो कार्ल सीजे। और गाइस ये हमें सिखाएगा कि हमको गन कैसे शूट करनी है। और पहले बिग स्मोक की बारी और हमारी बारी। अभी यार ओके गाइस लग चुकी है। और नेक्स्ट ये 3 बॉटल्स फोड़नी है। ओके अबे थोड़ा कच्चा निशान है बिग स्मोक का, लेकिन हमारा नहीं है, हम जल्दी से फोड़ते हैं तीनों गन। ओके गाइस अभी हमने तीनों गन फोड़ दिए हैं। और कहाँ है, और कोई नहीं है गाइस। ओके और गाइस हमें ये यूँ रो रो के फोड़नी है, 4 गन है गाइस। ओके हम भी थोड़ा बिग स्मोक जैसा करने की कोशिश करेंगे और थोड़ा यूं करके यूं अपने नहीं बस सीधे खड़ी होके कर ले। अरे मैं बिग स्मोक पे गोली चला रहा हूँ, ये और ये देख रहे हो गाइस, मैंने खड़े खड़े यूं ही चला दी। खैर बिग स्मोक ज़्यादा अच्छी चलाते हैं हमसे। और हमें फोड़नी है अब ये कार, इसके यहाँ गैस टैंक पे मारनी है हमको गोली। ओके अबे यार ये क्या हो रहा है, 2 मिनट क्यों नहीं यहाँ वो गैस टैंक पे। अबे ये अबे गाइस ये मार तो दिए और ये फूट गई। शायद से गाइस इतना ही काफ़ी था। और गाइस अब हम जा रहे हैं वापस घर। और गाइस मैं पता नहीं क्यों बिग स्मोक से थोड़ा, हमको बिग स्मोक के घर जाना है, मैं थोड़ा बिग स्मोक से जल रहा हूँ, क्योंकि उसने इतनी जल्दी एक न्यू कार भी ले ली है यार। और एक न्यू गाइस मैं सोच रहा हूँ हम अपना भी एक न्यू हाउस लेते हैं और एक न्यू अपनी कार लेते हैं। क्या जल्दी से हम पहले बिग स्मोक के घर पर चलते हैं। ओके गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं बिग स्मोक के घर पर। ये क्या है यार, ये लोग आ जा रहे हैं ट्रक लेके। गाइस यार ये लोग बहुत गंदी ड्राइविंग करते हैं। और अभी सीधे बिग स्मोक की कुछ बात चल रही है।
और ये किसी का तो कॉल है। अच्छा, स्वीट का कॉल है क्या? अभी ये क्या बोल रहा है गाइस? ये बोल रहा है कि यूं थोड़ा नंगा फंगा सा घूमता रहता है, थोड़े कपड़े वपड़े लेने चले जा। भाई जल्दी से, हमको जाना थोड़े से अपने लिए कपड़े लेने हैं। जल्दी से हम चलते हैं अपने लिए कपड़े लेने गाइस। ओके गाइस, जल्दी से आप कार में बैठते हैं। मैं बिग स्मोक की कार ले जा रहा हूँ, जबकि मेरे पास खुद की एक प्राइवेट कार है। लेकिन फिर भी यार, मैं सोच रहा हूँ अपने लिए एक बाइक लेंगे। उस बाइक में हम जहाँ भी जाएंगे वहाँ जाएंगे। आज की वीडियो में गाइस हम जाएंगे एक बाइक लेने। तो जल्दी से, पहले क्लोथ शॉप आ गई है बिंगो। वैसे मैं बिंगो शुरू से फेवरेट रही है। मैंने शुरू से जितने भी कपड़े लिए हैं मैंने बिंगो से ही लिए हैं, क्योंकि बिंगो में बहुत सस्ते मिल जाते हैं कपड़े। और इधर जाना है हमको कपड़े लेने। ओके गाइस, अभी जल्दी से, अरे ये ओके गाइस, अभी मैं पहुंच चुका हूँ कपड़े लेने। और जल्दी से ऊपर के लिए हम क्या लें? हम ऊपर के लिए वो टी शर्ट लेते हैं, ये वाली देखिए। हाँ गाइस, ये वाली टी शर्ट मस्त लग रही है। एक ये वाली टी शर्ट ले लेता हूँ, ये मस्त लग रही है। और भी ओके गाइस, मैं ये वाली पैंट ले रहा हूँ। गाइस मैंने अपने सर के लिए ये दे दिया है। ओके गाइस, अभी मैंने अपने लिए पूरे कपड़े ले लिए हैं और जल्दी से चलता हूँ मैं बाहर। और अभी लग रहे हैं हम पूरे एक मस्त से गैंगस्टर। और गाइस भी मुझे चाहिए एक बाइक, और उस बाइक के लिए मैं सोच रहा हूँ वो स्वीट के पास चलता हूँ, क्योंकि स्वीट के पास ही पहले एक बाइक थी जो उसने बेच दी थी। यार जल्दी से चलता हूँ मैं स्वीट के पास कार लेकर। ओके गाइस, मैं स्वीट के घर पे पहुँच चुका हूँ और जल्दी से चलते हैं अंदर। ओके, जल्दी से मैं अंदर। तो गाइस अभी मैंने स्वीट से बात कर ली है और ये कह रहा है, मैंने तब एक हॉट रिंग रेसर से बाइक ली थी। वो अपना बाइक बेचने का भी बिजनेस करता है और कल उसका एक रेसिंग टूर्नामेंट है। तुम कल ना वहाँ स्टेडियम चले जाना। तो गाइस अभी मैं जल्दी से सोने चलता हूँ और कल सुबह होते ही मैं उसके घर पर चले जाऊँगा। ओके, जल्दी से मैं सो लिया हूँ और सुबह के 7 बज रहे हैं और स्वीट ने बताया था कि 11 बजे से उसका टूर्नामेंट है, तो हमें जल्दी से उसके घर जाना होगा। तो जल्दी से हम अपनी कार लेते हैं और चलते हैं मतलब स्टेडियम की तरफ। तो जल्दी से गाइस मैं स्टेडियम में चलता हूँ। तो ठीक है, वो देखो वो रहा है एक इतना बड़ा स्टेडियम। तो गाइस जल्दी से मैं चलता हूँ स्टेडियम। अबे यार ये लोग भी यार गाइस टक्कर फक्कर मार देते हैं। खैर गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं स्टेडियम की तरफ और जल्दी से अपनी कार लेकर नीचे चलते हैं। ओके गाइस, ये मैं नीचे आ चुका हूँ और जल्दी से चलता हूँ मैं स्टेडियम के अंदर उस हॉट रिंग रेसर से बात करने। तो ऑल राइट गाइस, मेरी उस हॉट रिंग रेसर से बात हो गई है और वो बोल रहा है कि तुम अपने घर जाओ, मैं तुम्हारे पे एक ना कुछ ना बाइक वगैरह की फ़ोटोज़ भेज दूँगा, तुम ना ले लेना, तुम सेलेक्ट कर लेना, मैं तुम्हारे घर पे वो बाइक पहुंचा दूँगा। तो ओके गाइस, अभी जल्दी से मैं चलता हूँ घर पे। ओके गाइस, और गाइस हम नेक्स्ट एपिसोड में अपना एक नया घर लेंगे। तो गाइस आप लोग जल्दी से सब्सक्राइब करना। और गाइस आप लोग बहुत सब्सक्राइब नहीं करते हो, बहुत सारे लोग बस वीडियो देख के चले जाते हो। और गाइस लाइक भी कर देना यार वीडियो को प्लीज़, वरना आप वीडियो देखते हो सब्सक्राइब नहीं करते हो, नहीं लाइक करते हो, प्लीज़ गाइस। ओके, और अभी मैं आ चुका हूँ घर पे। तो जल्दी से अपनी कार को यहाँ पार्क करते हैं और जल्दी से चलते हैं घर के अंदर। ओके गाइस, मैं घर के अंदर आ गया हूँ। अब गाइस जे को उसने टीवी पे भेजी थी, जल्दी। तो ऑल राइट गाइस, मैंने वो चेक तो कर लिए हैं सारी फ़ोटोज़ और मेरे को एक बाइक पसंद आई है, पर वो $6 मिलियन की है, वो बहुत महंगी है।
तो मैं सोच रहा हूँ, मेरा एक फ्रेंड था ओजी लोग नाम का, वो बर्गर शॉट में काम करता है, तो मैं जल्दी से चलता हूँ उसके पास, क्योंकि ओजी के पास ना बहुत पैसा है और मैं उससे थोड़ी सी ना किराए पे ले लूँगा, मतलब थोड़ी सी उधार ले लूँगा पैसे, मैं बाद में उसको दे दूँगा वापस। और जल्दी से चलते हैं हम गाइस ओजी के पास। ओजी बर्गर शॉट में काम करता है। ओके गाइस, जल्दी से हम लोकेशन मार्क कर लेते हैं बर्गर शॉट की। ऐसे कोई ये वाला बर्गर शॉट है जहाँ पे ओजी काम करता है। तो गाइस जल्दी से मैं जा रहा हूँ बर्गर शॉट पे और जल्दी से चलते हैं हम। तो ओके गाइस, अभी मैं बर्गर शॉट पहुँच चुका हूँ और गाइस ये रहा बर्गर शॉट। तो जल्दी से गाड़ियाँ पार्क करते हैं। गेम में थोड़ा लैग मार रहा है, कोई बात नहीं। और जल्दी से हम गाइस अंदर चलते हैं। तो ओके गाइस, ये मैं अंदर आ चुका हूँ। जल्दी से मैं ओजी को बुला रहा हूँ, उससे बात करता हूँ। तो ऑल राइट गाइस, मेरी ओजी से बात हो गई है और उसने मेरे अकाउंट में $6 मिलियन डाल दिए हैं। और मैं जल्दी से जाके वो बाइक का ऑर्डर, मतलब मैंने ऑर्डर तो पहले ही दे दिया था और वो एक जगह पे आ भी चुकी है बाइक। तो गाइस जल्दी से मैं उस डेस्टिनेशन पर चलता हूँ अपनी कार लेकर और हम जल्दी से चलते हैं। अभी यार हटो ना सब, अभी यार मैंने किसी को ठोक दिया और पुलिस भी मेरे पीछे पड़ गई। कोई बात नहीं गाइस, अभी हम जल्दी से चलते हैं उस लोकेशन पर और वो लोकेशन है, तो मैं दिखाऊंगा। तो गाइस वो लोकेशन इधर ही कहीं की, तो किसी बिल्डिंग की थी, तो मुझे याद नहीं आ रही कौन सी बिल्डिंग की थी। तो ये गाइस उस बाइक की लोकेशन यहाँ पर है। यहाँ पे इसकी सारी बाइक कार वगैरह खड़ी रहती हैं। तो गाइस वो सॉफ्टवेयर यूज़र ने मेरे से बोला है कि इधर है मेरी सारी बाइक्स कार, वो बाइक तुम यहाँ से उठा के ले जाना, वो उस पार्किंग के 2nd फ्लोर पे है। तो गाइस हम जल्दी से चलते हैं उस पार्किंग की तरफ। और यार ये क्या है यार, कैसे ड्राइविंग करते हैं ये लॉस एंटोस के लोग। यार गाइस अभी मैं पहुँचने वाला हूँ, मतलब पहुँचने वाला नहीं हूँ, बहुत दूर है अभी, तो मेरा आधा रास्ता भी कवर नहीं हुआ है। तो जल्दी से मैं आपसे मिलता हूँ वहाँ पहुँचने के बाद। तो ऑल राइट गाइस, मैं उस पार्किंग पे पहुँच चुका हूँ और जल्दी से चलते हैं। और उसने बोला था कि वो बाइक 2nd फ्लोर पे है, तो जल्दी से मुझे 2nd फ्लोर पर जाना है। जल्दी से अपनी कार लेकर चलते हैं 2nd फ्लोर पे। और गाइस लॉस सैंटोस में सबसे अच्छी कार बाइक्स वगैरह बेचते हो गाइस, ये उसकी वो बाइक, मतलब ये रही हमारी ब्लू बाइक। और गाइस ये रेड कलर में, गाइस ये बहुत फास्ट सुपर बाइक है। और गाइस और मैं जल्दी से नीचे उतर के उस बंदे के अकाउंट में ये पैसे ट्रांसफ़र कर देता हूँ। तो गाइस जल्दी से मैं उतरता हूँ, उस बंदे के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करता हूँ। तो ऑल राइट गाइस, मैंने उस बंदे के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर दिए हैं और जल्दी से चलती हैं बाइक लेकर। गाइस की कितनी तगड़ी बाइक है यार, कितनी फास्ट बाइक है। जल्दी से इसको फुल स्पीड में चलाते हैं। और गाइस ये क्या भाग रही है भाई साहब, इतनी फास्ट बाइक। मैं सोच रहा हूँ इसका कलर चेंज करा देते हैं, ये रेड कलर इस पर ज़्यादा सूट नहीं कर रहा है। मेरा फेवरेट कलर ब्लैक है, तो मैं इस पर ब्लैक कलर ही कराऊंगा। ओके, जल्दी से मैं बाइक लेके पहुंचने वाला हूँ पेंट स्प्रे वाली शॉप पे। ओके, और गाइस यार ये बहुत फास्ट बाइक है। गाइस अभी मैं पहुंच चुका हूँ पेंट स्प्रे में, तो जल्दी से इसको अंदर करते हैं और कलर करवाते हैं। तो गाइस पे ब्लू कलर कर दिया है उस पेंट स्प्रे वाले ने, लेकिन मेरे को ये अब भी अच्छा नहीं लग रहा है, तो कोई और दूसरा करवाते हैं। ओके, और गाइस इस पे कर दिया है वापस से रेड। अबे क्या मजाक कर रहा है क्या ये पेंट स्प्रे वाला मेरे साथ, यार मजाक कर रहा है क्या। कुछ येलो ग्रीन वगैरह कलर आ जाए तो मस्त रहेगा। ओके, और गाइस
गाइस अब अच्छी लग रही है, इस पर ब्लैक कलर कर दिया है उसने। ओके गाइस, और ये पूरी मस्त ये ऐसी लग रही है गैंगस्टर की स्पोर्ट्स बाइक। तो गाइस जल्दी से चलते हैं हम इसको लेकर। ओ ओ ओ ओ, संभल की यार। गाइस ये इतनी फास्ट बाइक है यार, मेरे से भी कंट्रोल नहीं हो रही है। मैं तो इसको ये सोच के लाया था कि इसको यूँ चलाएंगे, लेकिन मेरे को पता चल रहा है कि चलाने लायक ही नहीं है, ये इतनी फास्ट भागती है गाइस। इसको स्पीड में भगाते हैं जल्दी से। और इतने मज़े आ रहे हैं ना गाइस इसको चलाने में। अरे बाप रे गाइस, अभी मेरी बाइक किसी से तो ठुक चुकी है। खैर कोई बात नहीं है, अपनी गैंग के बंदे हैं, कुछ नहीं करेंगे हमको। और एक बंदा मर भी चुका है। खैर ये कुछ नहीं करेंगे क्योंकि हमारा भाई स्वीटी इस गैंग का लीडर है। तो ओके, और जल्दी से यहाँ पे जगह है, यहाँ पे अपनी बाइक खड़ी करते हैं। नहीं यहाँ पे नहीं, अभी अभी वीडियो एंड करने के लिए इसको यूँ पीछे अपने खड़ी रखेंगे। ओके, ये आ गई है बाइक हमारी, और जल्दी से इसको यहाँ खड़ी करते हैं। ओके, तो ऑलराइट गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। और जाते जाते लाइक के बटन पे मुक्का मार देना, और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना, प्यारा सा कमेंट करना। तब तक के लिए गुड बाय।